गाइस देखो गाइस, श्याम नहा रही है हमारी। नहा लो बेटी, मिट्टी मिट्टी, नहा लो नहा लो। ये श्याम, ये राम कह रहा मुझे भी दिखाओ। देख लिया, तुम भी नहा लो। और ये भी नहाने जाएगा, नहीं आया। ये देखो गाइस कैसे नहा रही है, ये देखो क्यूटी। आइस कितनी की सुंदर हो गई। इस पहले वाली वीडियोस में देखना, इनकी आइस पूरी ब्लैक थी, और जो वाइट कलर आया ना उसकी वजह से गाइस देखो। नालो नालो नालो, पानी और दूर दूं, और चाहिए पानी अब बनाएगा क्या है। नालो तो गाइस देखिए, पानी भर दिया, पानी मांग रही है वो। नाले, ये देखो नाले, देखो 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 देखो, हमारा मोटू जा रहा है नहाने के लिए। वो देखो आ गया, नाले नाले नाले। ये लोग गाइस, राम ने भी नहा लिया। तो गाइस वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करना, और चैनल पे लड़ा मत, पूरे टाइम लड़ाई। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो गाइस थैंक्स फॉर वाचिंग। गोलू मोलू नानी पाया, ले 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 हमारा तू थैंक्स फॉर वाचिंग।